बस एक तो यार सॉरी, सबसे पहले हमारी जो नई वीडियो आने पे इतना टाइम लग गया, एक्चुअली हमारे बोर्ड्स के पेपर थे, तो आज ही हमारे बोर्ड्स के पेपर ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया। तो आज हम आपके लिए एक न्यू वीडियो लेके आए हैं, वो है कि न्यू और ओल्ड बुलेट में क्या क्या फ़र्क है। पहले तो यार बहुत लोगों ने कमेंट में हमें पूछा कि न्यू बुलेट लेना चाहिए, ओल्ड बुलेट लेना चाहिए, दोनों की आवाज़ में क्या फ़र्क है, इंजन में क्या फ़र्क है। तो आज आप सबके हम जो ये क्वेश्चन है उसका हम आंसर देने वाले हैं। तो सबसे पहले ये मेरे पास है 350 बुलेट, हमारे कैमरामैन हरमन हमारे साथ है। हरमन सबको हाई कर दीजिए। सत श्री अकाल जी। तो ये हमारे पास न्यू बुलेट है, ये 2017 मॉडल है, वो 1990 का मॉडल है। तो अब हम आपको सबसे पहले इस दोनों की थंप सुनाएंगे कि थंप में क्या फ़र्क है, दोनों बुलेट्स की थंप में क्या फ़र्क है। अब मैं हरमन को रिक्वेस्ट करूंगा कि वो जो न्यू मॉडल है बुलेट का 2017 वाला मॉडल, उसकी हमें आवाज सुनाए कि इसकी और उसकी थंब में क्या फर्क है। मैं पहले बता दूं, उसमें हमारे पास लॉन्ग बॉटल सिलेंसर है, ये हमारा अभी आप दोनों ने बुलेट की आवाज कंपेयर करके देख ली, आपको पता लग गया होगा कि जो ओल्ड बुलेट उसकी थंब बहुत ज्यादा है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर जो ये राउंड बैंड पाइप पड़ा हुआ है, इस करके आवाज बहुत सही आती है। शॉर्ट बॉटल सिलेंसर जो हमारे पास न्यू मॉडल में है, इसकी आवाज थोड़ी सी कम है यार, बट अगर आपने लॉन्ग रेस करनी है तो इस बुलेट का बहुत फायदा रहता है। वो बुलेट आपका सिर तो खा देगा, मैं सच्ची बता रहा हूँ, बहुत औखा हो जाएगा अगर आप उसको हाई स्पीड पे चलाएंगे। हाईवे के लिए शॉर्ट बॉटल सिलेंसर न्यू बुलेट बेस्ट है। अब मैं आपको बताऊंगा कि दोनों की स्पेसिफिकेशन में क्या फर्क है। बुलेट उसकी भी 13.5 लीटर की कैपेसिटी है टैंक की, इसकी भी 13.5 लीटर की कैपेसिटी है टैंक की। बस इसका साइज में फर्क है, जो आप देख सकते हैं जो टैंकी है इसकी वो थोड़ी सी बड़ी है उससे, इसकी जो टैंकी है ये थोड़ी सी छोटी है। आप देख सकते हैं, दोनों का कंपैरिजन कर सकते हैं यार। अब आपको हम सामने से दिखाते हैं कि सामने से दोनों बुलेट में क्या फर्क है। तो यार सामने से देखिए कुछ खास फर्क नहीं है। इसकी जो हेडलाइट है थोड़ी इससे बड़ी है पुराने वाले मॉडल से। बाकी जो दोनों की सामने से आप देख सकते हैं नंबर प्लेट है, हमारे दोस्त भैया साहब हैं, उन्होंने अपने नाम की नंबर प्लेट लगवाई हुई है। बाकी ज्यादा कुछ सामने से फर्क नहीं है। माइलेज का फर्क है, मैं पहले बता दूं, जो न्यू बुलेट है अगर आप उसको अराउंड 40 से 50 की स्पीड में चलाएंगे, आपको आराम से 32 से 35 की एवरेज मिल जाएगी। पर जो ओल्ड बुलेट है यार, मेरे को नहीं पता कि हमारे जो ओनर साहब है इसके हरमन, उन्होंने बताया कि इसकी एवरेज सिर्फ 15 से 20 मिल रही है, जो कि बहुत कम है एक बुलेट को लेके। मैं झूठ नहीं बोलूंगा, लोग कह देते हैं कि अरे 35 की मिल जाती है, 40 की मिल जाती है ओल्ड बुलेट से, पर यार नहीं, ओल्ड बुलेट से 20 मैक्सिमम आपको इसकी एवरेज मिलेगी। ठीक है, तो अब हम आपको बताना चाहेंगे कि ओल्ड बुलेट लेने के फायदे क्या है। यार असली थंप, जो असली आवाज मिलेगी वो आपको ओल्ड बुलेट में मिलेगी। न्यू मॉडल जो BS4 है इसकी आवाज इतनी अच्छी नहीं आएगी, बट स्टिल एफिशिएंसी इस बुलेट की ज्यादा है, कंफर्ट इस बुलेट का ज्यादा है एज कम्पेयर टू वो। तो ये आपकी अपनी मर्जी है। बाकी उसके अंदर प्रेशर सिस्टम है, इस बुलेट में प्रेशर सिस्टम नहीं है। इस बुलेट में दोनों ही किक वाले बुलेट है। ठीक है, तो ये है सामने आपके सबके। और यार एक जो मेन चीज दोनों में है कि दोनों में फ्यूल गॉज नहीं है। ठीक है, तो ये है यार, ये था आज की वीडियो के लिए, बस इतना ही। आपको आई एम श्योर कि पता लग गया होगा कि दोनों बुलेट के फायदे क्या है, नुकसान के। अपने अपने दोनों की यार टेस्ट का भी हो जाता है कि कई लोगों को पुराना बुलेट अच्छा लगता है, कई को नहीं अच्छा लगता है। मेरे पास स्पेशली अपना नया बुलेट है, हमारे हरमन साहब के पास अपना पुराना बुलेट है। तो यार आप देख लेना आपको कौन सा पसंद है। अगर आपको अब इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं। पिछली बारी गलत बोल दिया, इस बारी नहीं बोलूंगा यार। थैंक यू एंड प्लीज सब्सक्राइब शेयर टू दिस इधर यार नहीं।